आप कितनी बार प्रेफ़र करेंगे कि उसको बैटरी ऑफ मेडिसिन्स दे दी जाए और कितनी बार प्रेफ़र करेंगे कि वो देखिए, खुद इस बैटरी ऑफ मेडिसिन तो कभी काम करेगी ही नहीं। देखिए, बहुत सिंपल सा तरीका है, बुखार है, बुखार की दवाई दे दो। हुँ, सर्दी-खाँसी है, उसको एक्सेप्ट कर लो। 2-3 रात आपकी खराब जाएँगी, जाने दो। बच्चे के लिए वो ही अच्छा है। हुँ, अगर ये वायरल है, अपने आप ठीक हो जाएगा। बैक्टीरियल है, तो बुखार आएगा, उसकी एप्रोप्रिएटली आपको एंटीबायोटिक देनी है। तो बैटरी ऑफ तो मेडिसिन ना बैक्टीरिया में चाहिए, ना वायरल इन्फेक्शन में चाहिए। पूरा वीडियो देखने के लिए फिट रहे इंडिया के चैनल पर जाएं